फिर से जंगल के कोर हिस्से में जाने वाले हैं डेली की तरह, क्योंकि ये अपना अभी हर संडे टू संडे मॉर्निंग साइकिल राइड स्टार्ट हुआ है। तो इस सीरीज़ में, अब साइकिल राइड की सीरीज़ में आप कंटिन्यू संडे को आपको एक वीडियो मिलेगा जंगल के अंदर का। बहुत ही खूबसूरत वातावरण रहता है, एकदम फ्रेश वातावरण रहता है। आज थोड़ा समय लेट हो गया क्योंकि नींद जल्दी खुली नहीं, क्योंकि कल रात में जैसे माता विसर्जन वगैरह रहता है ना, तो वो देखने के लिए सिटी में गया था। तो वहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा नाइट में टाइम हो गया, सो मैं थोड़ा सा लेट सोया और लेट उठा। कोई बात नहीं, अभी सुबह के बजे 6:40 हुए अभी सुबह के, और थोड़ा सा 40 मिनट में लेट हुआ डेली की रूटीन के हिसाब से। और आप देख ही सकते हो यहाँ की सुंदरता, ब्यूटी और सनराइज़ अभी बहुत, मतलब अभी क्या बहुत टाइम से हो चुका है। थोड़ा सा मैं लेट हो गया, लेकिन थोड़े आज घने बादल है, इसलिए सनराइज़ थोड़ा सा अपने को उस टाइप का दिख रहा होगा। लेकिन आज जो आपका फ़िल्टर लगा है मैंने नेटिव का, तो आपको जो आज स्क्रीन दिख रही होगी, थोड़ा रेडनेस जो कलर है वो थोड़ा सा कम दिख रहा होगा, क्योंकि मैंने आज थोड़ा सिनेमैटिक नेटिव फ़िल्टर लगा है। बाकी मेरा आज का फ़िल्टर कैसा लगा आपको ज़रूर बताना। और भाई, ये घास के बारे में मैंने पहले भी आपको एक चीज़ बोली थी कि ये घास के बारे में किसको अगर पता है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। कि घास का नाम आप देख सकते हो, ये जो घास है इसको क्या बोलते हैं। और मैंने एक हिंट भी दिया था कि महाराष्ट्र में, मराठी में इसको कोंबड़ा घास बोलते हैं। कोंबड़ा घास यानी मुर्गा घास। तो आप इसका नाम मुझे ज़रूर बताना, आपके हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, और इसका कुछ अगर स्पेसिफिक अलग कुछ नेम होगा तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलो अभी आगे निकलते हैं। और भाई, आज ये साइकिल मिली अपने को। साइकिल तो इससे अच्छी है, लेकिन डेली साइकिल अपनी चेंज होती रहती है। अब देखते हैं इसको कैसे सेट होते हैं। एक बार साइकिल पे सेट हो गए ना तो फिर कोई दिक्कत नहीं। जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हो दोस्तों, ये एक छोटा झरना है, ये कोई बड़ी रिवर नहीं है। और अपने नंदी महाराज जी यहीं पे जो डेली अपने को दिखते हैं, जो जाते हैं अपन ना, तब इन्हीं के दर्शन अपने को डेली होते हैं। तो आज भी नंदी महाराज यहीं पे है, लेकिन ये थोड़े गुस्सेले हैं, इसलिए आज अपन इनके पास जाने की कोशिश नहीं करेंगे, इनको बस दूर से देखने की कोशिश करेंगे। आप देख रहे हो, थोड़ा अंधेरे में आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा है दोस्तों नीचे वाइट वाला। लेकिन मुझे थोड़ा सा जहाँ तक लगता है उनका जो पैर है ना वो थोड़ा फ्रैक्चर है, तो थोड़ा सा वो गुस्सेले है। अदरवाइज़ नंदी महाराज जी दूर से देखना उनको पसंद करेंगे अपन। लेकिन बड़ा खतरनाक है वो। तो ऐसे जंगल में जब आप अकेले होते हो ना दोस्तों,
तो डरने का नहीं, हमेशा बात करते रहो, आप अपने आप से बात करते रहो। थोड़ा अजब सा लगेगा, लेकिन अगर जंगल में सर्वाइव करना है आपको तो खुद से बात करनी पड़ेगी, क्योंकि आसपास आपके पास कौन जानवर है, कितना ख़तरनाक है आपको पता नहीं। लेकिन ऑलमोस्ट जंगल के जो जानवर होते हैं वो इंसान का आवाज़ सुन के थोड़ी दूर ही रहते हैं। तो जहाँ तक हो सके आप अपना आवाज़ करते रहिए, ज़ोर से करते रहिए। और आवाज़ क्या करना, आप ज़ोर से बोलते रहिए। और इस सामने वाला लैंड जो है इतना खूबसूरत दिख रहा है, क्योंकि अभी जो ओस पड़ी है ना दोस्तों, ओस के कारण इतना चमक रहा है, कितना सुंदर चमक रहा है। देखो मस्त नज़ारा दिख रहा है ना एकदम। हमें तो बड़ा मज़ा आ रहा है दोस्तों, आपको पता नहीं। अभी ओस है इसलिए अपन अंदर की तरफ नहीं जाते, ज़्यादा घास वाला एरिया में नहीं जाते। अपन जितना हो सके बाहर से वीडियो आज निकालेंगे और थोड़ा सा केबल का सिस्टम बना लेता। बस सिस्टम बैठ गया एक बार तो फिर बैठ गया। तो कुछ इस तरह से अपनी जर्नी सुबह की स्टार्ट हुई इन खूबसूरत वादियों में, बादलों के नीचे, जंगल के अंदर। कैमरा चेंज करना बेटर है। तो आज का ये जर्नी कैसा लग रहा है दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताना। आज अपन कुछ प्लांट देखेंगे जो तो थोड़ा सा कुछ मतलब अपने को कुछ ज़्यादा उनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, ऐसे कुछ प्लांट देखेंगे। पंछियों की चिलबुलाहट से एकदम सुंदर। ऐसी जगह पे आके दोस्तों कुछ करना नहीं होता अपने को, बस शांत रहिए, शांत मन से एकदम गहरी सांस लीजिए। और परमात्मा की प्राप्ति तो ऐसी जगह पे होती है। और ये एक रूट है जो अपना डेली का इसी रूट से अपन जाते हैं। और भाई एक चीज़ यहाँ पे जो आपको पता ही होगी कि कॉस्मोस जो है, यहाँ पे कॉस्मोस का फ्लावर है। कॉस्मोस आपको पता ही होगा, ये सनफ्लावर की फैमिली में से आता है। कॉस्मोस बहुत ही सुंदर फ्लावर रहता है। सनफ्लावर में सनफ्लावर की जो फैमिली, उसमें बहुत टाइप के फ्लावर आते हैं। ज़्यादातर फ्लावर पहाड़ों में इसके खिलते हैं। और ये इनकी जो सुंदरता रहती है ना दोस्तों, मतलब अदर जो फूल रहते हैं उनसे थोड़े से मतलब हट के रहते हैं, क्योंकि इनमें कलर बहुत ज़्यादा ब्राइट होते हैं। सनफ्लावर में आप कौन सा भी सनफ्लावर ले लो ना, उसमें कलर जो है बहुत ब्राइट रहता है और दिखने में बहुत अच्छा लगता है। वो कॉन्ट्रास्ट के साथ वो आता है, एकदम ग्रीन में एकदम येलो आएगा या तो फिर डार्क रेड आएगा एकदम। पूरा मैदान खाली है, एकदम सन्नाटा छाया एकदम पूरे मैदान में। जो अभी मैंने एक रास्ता दिखा है, उस रास्ते से अगर मैं आता दोस्तों तो यहाँ पे निकलता इस वाले रास्ते में। और ये रास्ता भी कहीं ना कहीं आगे जाके मिलता है। तो ऐसे रास्ते यहाँ पे बहुत सारे बने हुए हैं। तितली, ये देखो, ओह माय गॉड। अभी यहाँ पे दो रास्ते हैं दोस्तों,
ये जो एक रास्ता जा रहा है यहाँ से आगे वाला, ओ माय गॉड, वहाँ पे मोर बैठे हैं दोस्त, 2 मोर बैठे हैं वहाँ पे, जो लकड़ी दिख रहे हैं उसमें 2 मोर बैठे हैं। उड़ गया देख के। और जो दोस्तों जो जहाँ से अभी पिकॉक ने जंप मारा, जो सूखा हुआ एक पेड़ है एक्चुअल ना, वो बहुत क्रिएटिव है। उसमें ना पैरेट्स जो है ना, पैरेट्स ने बहुत सारे उसमें अपने घोंसले किए। पेड़ को जो क्या करते हैं पैरेट, होल मार के उसमें अंदर घोंसले करते हैं, तो बहुत ही सुंदर दिखता है वो। अभी इतना नज़दीक अपन जा नहीं सकते क्योंकि ये पूरा नीचे पानी का हिस्सा है ये वाला, है ना। और इसके नीचे भी कुछ पंछी बड़े बड़े, लेकिन यहाँ पे तो नहीं जा सकते अपन। चलो अभी यहाँ पे बैठने की एक सुविधा है, तो इसी का आनंद लेते हैं आज, और यहाँ पे थोड़ा सा टाइम स्पेंड करते हैं। तो यहाँ पे टाइम स्पेंड करते हैं आज। हालांकि मैं कभी ऐसे जो टावर बने रहते, टावर में कभी बैठा नहीं हूँ आज तक, लेकिन कोशिश करूँगा आज यहाँ पे थोड़ा सा टाइम दे दे। और कितना सुंदर टावर यहाँ पे बना है बैठने के लिए। जो यहाँ पे टूरिस्ट लोग आते हैं, ज़्यादातर टूरिस्ट लोग इस साइड नहीं आते, इनको यहाँ पे अलाउ नहीं किया जाता। बहुत रेयर केस में किसी को कोई स्टडी है या फिर वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड कोई लोग हैं, या फिर जो फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट एरिया के कुछ गार्ड होते हैं, वो पेट्रोलिंग करने के लिए उनको यहाँ पे थोड़ा सा बैठने के लिए जगह बनाई है। बहुत ही सुंदर ऐसी जगह है, यहाँ पे आराम से आप बैठ सकते हो। और यहाँ पे बैठ के सामने का नज़ारा आप देख ही सकते हो। एक पेड़ है, पेड़ के ऊपर बहुत ही छोटे छोटे पंछियों ने अपने घोंसले बनाए, सुंदर एकदम। यहाँ से बहुत ही सुंदर दिखता है नज़ारा।